अस्सलामुअलैकुम जी। देखो भाई ये सोने घर मेन सड़क है, ठीक है। इतों सामने इसे ब्लॉक ते बजरी पे ही है, इत सामने मेन गेट लगे, ठीक है। इस साइड तो जरा ना मेन गेट लगन लगे है, कहते फ्रंट साइड है, कोठी मुँह इस साइड उसी जिस साइड तुम्हें आ रहे, ठीक है। ये दीवार नाले जान सड़क जानी है जी, दूजी साइड तो लिंक रोड है। ये जाना दूसरी साइड है, जिस साइड तुम जाना रोड लगनी है, इस साइड तो इस मेन गेट लाई सकने हो, ठीक है। तीजी साइड दसना उस साइड तो ही मेन गेट लगी सकना, ठीक है। और उस साइड इस टाइम ना असा बैठक ना दरवाज़ा रखे है कि मेहमान शान जो भी आए जान, ठीक है, गेस्ट उतों रिकवर किए जान। इस तीजी साइड है प्लाट नहीं, इस साइड तो उस बैठक ना दरवाज़ा जा रखे है ना, उस दसना कि इतने बैठक रखे है। इस साइड तो कोठी में मेन गेट लगी सकना, पर असा इस साइड बैठक ना दरवाज़ा रखे है। ये 14 फुट चौड़ी रोड है इस साइड तो ही बैक तक। ये असा इतने जरा वक्ती बंद किते है कि इतने असा रखे बैठक ना दरवाज़ा। ये इस नहीं है बैक साइड प्लाट नहीं, तो पीछे भी किसी ने प्लाट है, ठीक है। ये सड़क पीछे काफ़ी वो पीछे तक जानी है, सर ब्लॉक लगे जिसने ना इतना तक सड़क है, इस तो पीछे भी सड़क जानी है, वो सामने वाले प्लाट है, ठीक है। ये इधरों जड़ा ना प्लाट जाना जे उससे एक दीवार रह गई है जी कंप्लीट नहीं हुई, तो वो जाना बहुत जल्द वो रिकवर करके सारा कुछ दसा ये ठीक है। उस साइड तो टैंकी वगैरह जी खुदाई की है वो दसने हैं, टैंकी च पानी शानी पाया असा। वापस उस साइड जा रही जिस साइड तुम्हें आया सा। जो जिस साइड तो मेन गेट लान लगे हैं ना, ये बाजार ने मिडल विचों दरवाज़ा निकलना है, इसने सड़क है जी उतों जाके निकलनी है मेन गेट लाया, तो इस साइड तो जाओ तो इस साइड तो जड़ा ना मेन बाजार विचों जाके निकलनी है। दोनों साइड तो फासला एक जितने ही है, जिस मर्जी साइड से जाओ। ये टैंकी कड्डी है, ये पानी शानी पाया, ठीक है। ये दीवार है सवेरे इंशाल्लाह कंप्लीट कर छुड़नी, तो इत्थे लान लगे अस मेन गेट। ये सानू जगह छोड़ी है मेन गेट वास्ते, तो स्लाइडिंग वाला गेट लगना है, ठीक है। चेक कर इतने ऐसी मेन गेट मुका समान वगैरह भी ब्लॉक श्लॉक पे है जो थोड़े बजरी शजरी पे है, थोड़ी रेत पे ही है। इटा कंप्लीट हो गया फिनिश हो गई, तो इटा सवेरे जान इंशाल्लाह स्टानियां होर। ये जो अस बनते दिसना है ना सामने, ये पिछले प्लाट जरा ना अस पहले सेल होया सी, क्यों उसने वजह तो असें इत्थै उन्हें जगह जड़े है ना थोड़ी कम कर छड़ी है कि असें पहले सेल होया सी, जगह उन्होंने सेनी है, तो इतनी जगह असें जड़ा ना उन्हें लैस कर छड़ी सी, ठीक है। इधरों मेन सड़क आनी है जी, सामने एक मदरसा तामीर हो रहा है बच्चों ना, बहुत बड़ा मदरसा बन रहा है।
इन्हों ने पिलर ने नालू जड़ा ना रोड निकलनी है थल्लू रोड चढ़नी है जी पिलर नालू होके तो ये जी जगह है ना तकरीबन एली इतनी जगह ये सामने निकली जानी है बिचों